बरमिल रहीम इस्लामिक स्टूडेंट्स आज की जो हमारी वीडियो है वो असाइनमेंट के मतलब है असाइनमेंट कैसे हल करनी है किस तरह आपने सबमिट करानी है और किस तरह उसमें से असाइनमेंट के लिए कितना सलेबस आपको पढ़ना पड़ेगा ये सारी चीज़ें इन हम डिस्कस करते हैं उससे पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कल मैंने एक वीडियो डाली थी जो क्विज के हवाले से थी क्योंकि क्विज और असाइनमेंट दोनों एक साथ चल रही होती हैं तो अगर क्विज में कोई आपको समझ नहीं आ रही किस तरह करना है तो वो क्विज की वीडियो आप देख सकते हैं और दूसरा असाइनमेंट के लिए जो है वो आज की वीडियो है वो इन चलते हैं हम असाइनमेंट की तरफ कि उसको कैसे हल करना है सबसे पहले आपको पता है कि आपने अपना एल एम एस ओपन करना होता है तो हम एल एम एस ओपन करते हैं एल एम एस ओपन करने के बाद हम चेक तो कर रहे होते हैं कि हमने कौन सी असाइनमेंट आई हुई है डेली जो स्टूडेंट चेक कर लेते हैं अगर आपने एक दो दिन चेक नहीं किया तो आप सबसे पहले तो ये चेक करें कि कौन सी असाइनमेंट आपको बनानी है उसके लिए जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया था कोइस वाली में तो अगर आपने वो देखी है तो आपको समझ गए होंगे कि कोइज के लिए जो सिलेबस है वो कितना होता है तो सिंपली इसी तरह आप जो असाइनमेंट होती हैं उनके लिए सिलेबस देख सकते हैं तो ये एक बी के स्टूडेंट्स हैं जिनका ये एल है तो सबसे पहले हमें देखना है कि असाइनमेंट कौन सी हैं अगर आप होम पेज के ऊपर हैं तो भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सारे सब्जेक्ट शो हो रहे हैं और जैसा कि पहले बताया गया था तो जो भी अनाउंसमेंट होगी या एक्टिविटी आई होगी वहाँ उसका जो टैब है उसका जो बटन है वो वहाँ पर उसका नंबर शो कर रहा होता है हाईलाइट कर रहा होता है तो यहाँ पे आप देखें कि ई डी यू फोर ज़ीरो टू करिकुलम डिवेलपमेंट की एक असाइनमेंट आई हुई है तो और अब हमें देखना है कि उसका हमें सिलेबस कितना चाहिए होता है तो सबसे पहले तो हमें अनाउंसमेंट खोल ओपन करनी है अनाउंसमेंट में मेंशन होता है उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा बताता हूँ कि जो भी कुछ स्क्रीन शेयर किए गए थे अगर हम यहाँ पर असाइनमेंट को क्लिक करते हैं तो इस तरह से शो हो रही है असाइनमेंट नंबर वन और यहाँ पे जून छः को ये ओपन होगी मतलब आप देख लें कि असाइनमेंट आ चुकी है और आज इकतीस तारीख जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो छः को आपने सबमिट करनी है मतलब आपके पास सात दिन असाइनमेंट हल करने के लिए तो जो दूसरी बात के इनका सिलेबस कितना होगा असाइनमेंट के लिए वो अगर आप यहाँ पे अनाउंसमेंट पढ़ें उसमें भी आपको बता दिया जाता है यहाँ तो पे लिखा हुआ है असाइनमेंट नंबर वन के हवाले से डे स्टूडेंट्स असाइनमेंट नंबर वन ऑफ दिस कोर्स द सबमिट सबमिटिंग uh, the ऑन on LMS एस सिक्स जून नो असाइनमेंट आफ्टर ड्यू रेट विल बी एक्सेप्टेड 6 जून के बाद एक्सेप्ट नहीं होगी अब हम आपको बताते हैं कि सिलेबस इसमें कितना होगा सिलेबस के लिए हम असाइनमेंट को क्लिक करेंगे असाइनमेंट बटन को जो भी बनाने जा रहे हों तो सबसे पहले यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है सेकेंड तो ऑप्शन है वो है असाइनमेंट फाइल हम इसका सिलेबस और इसमें क्या क्वेश्चन है वो देखने के लिए हम यहाँ इस फाइल को डाउनलोड कर लेंगे लैपटॉप में या मोबाइल में ये फ़ाइल डाउनलोड हो चुकी है और हम हम इसको ओपन करते हैं टी डी यू फोर ज़ीरो टू बी एड का ये एक सब्जेक्ट है ये जो फ़ाइल हमने डाउनलोड की थी वो अब हमारे पास आ गई है उसको देखते हैं जिस तरह आप देख लें कि करिकुलम डेवलपमेंट ई डी यू फोर जीरो टू है असाइनमेंट नंबर वन और इसके जो टोटल नंबर हैं वो बीस हैं और कुछ इंस्ट्रक्शन दी हुई हैं कि लेट जो है वो असाइनमेंट आपकी नहीं होगी कुछ इंस्ट्रक्शन रेड में है कि प्लेग्रिजम नहीं होनी चाहिए आप किसी की नकल ना लगाएं फाइल आपकी करप्ट ना हो अगर इस तरह की चीज़ें होंगी तो फिर आपको ज़ीरो नंबर दिए जाएंगे ई से आप फाइल सबमिट नहीं कर सकते और इसके अलावा जो इंस्ट्रक्शन है वो जो आपका आपने लिखना है टेक्स्ट उसका साइज़ कितना हो उसके लिए फ़ॉन्ट कौन सा इस्तेमाल करना है तो ये भी इंस्ट्रक्शन है ये देख लें कि यहाँ से लेकर यहाँ तक सारी की सारी इंस्ट्रक्शन है अब उसके बाद क्या है यहाँ पे देखें क्वेश्चन नंबर वन है तो ये क्वेश्चन यह है पाँच नंबर का पाँच नंबर का एक क्वेश्चन है अगर आप उसको रीड करें तो ये इसका जो आंसर है वो आपको मिल जाएगा आपकी बुक से इफ़ द करिकुलम इज परसीव्ड एज ए प्लान ऑफ द लर्निंग एक्सपीरियंस दैट यंग पीपल्स इनकाउंट अंडर द डायरेक्शन स्कूल दैन वट विल बी द स्कोप ऑफ करिकुलम राइट डाउन एनी फाइव पॉइंट्स इसमें से फाइव पॉइंट आपने लिखने हैं और लिखने से पहले आप इस बुक के आप हैंडोट को रीड कर लेंगे दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है राइट डाउन एनी फाइव कैट ऑफ पैरानाइलिज्म इस तरह का कोई चीज़ है ये आप देख सकते हैं और इसके अलावा तीसरा ये भी क्वेश्चन पाँच नंबर का है इसको अपने हल करना है और ब्रीफली डिस्क्राइब डिफरेंस बिटवीन बिहेवियरिज़म एंड क्रग्नेटिज़म ये दो चीज़ें हैं पांच पांच नंबर की और ये देख लें कि इसको आपने पांच नंबर में कम से कम लिखना है और इसको भी दोनों का डिफरेंस जब आप लिख देंगे पांच पांच नंबर में तो ये आपके टोटल नंबर हो जाएंगे अब असाइनमेंट को जो करना किस तरह सॉल्व उसकी तरफ चलते हैं इसी फाइल को हम जो है ना आप अप, अपनी आंसर शीट बना लेते हैं सबसे पहले यहाँ पर देखें ये चीज़ें जो मैंने आपको बताई थी कि इंस्ट्रक्शन है सिर्फ इसको डिलीट कर देते हैं डिलीट करने के बाद असाइनमेंट में जो ज़रूरी चीज़ है वो होना चाहिए आपका नाम भी आए और आपका आईडी भी आना चाहिए तो नाम यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं ठीक है यहाँ पे मैंने नाम नाम लिख लें स्टूडेंट्स अपना और नीचे उसके आईडी लिख दें मैं स्पोज कर रहा हूँ एक आईडी ठीक है इस तरह आईडी लिख लेंगे आप और अगर आप इस फाइल के टाइटल की तरफ देखेंगे तो लिखा हुआ है स्प्रिंग 2022 ट्वेंटी ई डी यू फोर ज़ीरो टू अंडर स्कोर वन तो इस नाम को भी चेंज करना है नाम किस तरह चेंज करेंगे हम इसको यहाँ पे फाइल में जाएंगे और इसको ऐस से कर लेंगे सेव एस के लिए आप कोशिश इस करें इसको डेस्कटॉप टॉप सेव कर लें और ये देखें फ़ाइल का नाम है सेव एस का मतलब है कि इसकी एक दूसरी कापी सेव कर रहे हैं तो यहाँ पे हमने इसका नाम चेंज कर लेना वही नाम जो हमने यहाँ पे लिखा है जाहिर स्टूडेंट अपनी असाइनमेंट बना रहा है, तो वो यहाँ पे लिखेगा और फिर उसी उस फाइल को अपनी आईडी से ही सेव करना है अब यहाँ पे इसको सेव कर देते हैं तो ऊपर देखें यहाँ पे टाइटल पे, इसका जो नाम है वो चेंज हो चुका है अब ये फ़ाइल आप सबमिट कर सकते हैं लेकिन उससे पहले अब आंसर की तरफ आते हैं तो ये एक पहला क्वेश्चन है ये वर्ड फाइल है हम इसको यहाँ पे आंसर लिख सकते हैं आंसर में आपने उन्होंने कहा हुआ है कि फाइव पॉइंट्स लिखने हैं तो आप फाइव पॉइंट्स लिखेंगे ताकि आपको कम से कम उसके जो नंबर हैं वो पूरे मिल सकें अगर चार लिखेंगे तो है चार पॉइंट लिख के आप पाँच नंबर की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं कर रहे अब ये जो आंसर है ये आप अपने हैंड से लेंगे जो मतलब का आपका चैप्टर है और यहाँ पे लिख देंगे आप पॉइंट्स उसके अगर आप उसको फर्ज करें कापी पेस्ट भी कर रहे हैं हैंड से खोल के तो इस तरह आपका आ जाएगा ठीक है जी मैं आप जस्ट फॉर एग्जाम्पल ही लिख रहा हूँ आंसर आपने लिखना है ठीक है ये पहला जो क्वेश्चन था उसके रिक्वायरमेंट पूरी हो चुकी है ठीक है साइज जो है इसका बारह पॉइंट है और टाइम न्यू रोमेंस इसका फॉन्ट स्टाइल है इस तरह ये एक क्वेश्चन पूरा हो गया दूसरा क्वेश्चन यहाँ से शुरू होता है ये तो चाहिए आप डिलीट कर दें ठीक है यहाँ पे थोड़ा तो सा इसको अप कर लेते हैं इसके जो आंसर हैं वो आप गूगल से भी देख सकते हैं मैं आपको सिर्फ़ ये तरीका बता रहा हूँ और इसका कोई मकसद नहीं है कि आपको नकल या इस तरह की कोई चीज़ें बताई जाएं हमने जस्ट कॉपी किया है फाइव क्रैक सिक्स ऑफ पैरा नालिजाम इसको हम ज़रा इंटर करते हैं देखते हैं क्या आते हैं तो यहाँ पे उन्होंने दिया हुआ है यहाँ पे देखें अगर आप पाँच क्रैक्टिक्स आ गए हैं हम इसको यहाँ पे लिख सकते हैं लेकिन ज़ाहिर है ये कॉपी पेस्ट होगा ठीक नहीं ये वाज तौर पर अलग सा नज़र आ रहा है उसको आप चेंज करना है और ज़्यादा बेहतर है कि आप अपने एंड से ही इसका आंसर लिखें लेकिन उसको एक बेहतर तरीक़े से लिखें नंबरिंग ठीक हो आपकी आपके क्वेश्चन की फॉर्मेट अगर आप अच्छी तरह कर लेते हैं आंसर की तो आ, जो रूल्स है यूनिवर्सिटी का प्लेग्रिजम का उसमें से वो बाद निकल जाता है अगर आप उसको मुनासब तरीके से फॉर्मेट कर लें देख लें आप अब डेफिनेशन लाजमी लिखें ये क्रैटिस तो मैंने लिख दी हैं इसके पाँच लेकिन ज़्यादा बेहतर है कि आप इसकी डेफिनेशन भी लिखें ये है क्या वो तो ज़्यादा बेहतर है इसको हम कॉपी करते हैं इतना लिखेंगे गूगल में तो आप ये आपका मिल जाएगा और इतनी सी डेफिनेशन या इतनी सी काफ़ी है और ये डेफिनेशन सबसे ऊपर आई थी ठीक है यहाँ पर हम इसको इसका जो स्टाइल है वो चेंज करते हैं जैसा बताया गया है तो इसमें कुछ बोल्ड आ रहा है कुछ अटैलिक आ रहा है तो सारे का सारा एक जैसा होना चाहिए अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो भी सॉल्व हो गया है और इसको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा अब आ जाते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ तो यहाँ पे दो चीज़ें हैं सबसे पहले बिहेवरिज़म है इसको हम यहाँ से उठा लेते हैं सबसे पहले इसको हम कंप्लीट करते हैं बिहेवियरिज्म क्या है और उसके कम अज कम पाँच करेक्ट्रिस्टिक्स हम लेंगे मैं आपको जस्ट एग्जांपल दे रहा हूँ सोलूशन नहीं दे रहा ये बिहेवियरिज्म आ गया और यहाँ से अगर हम इसको उठा लें इसकी डेफिनेशन को तो यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं ये जस्ट डेफिनेशन है अब इसके पांच करेक्ट्रिस्टिक्स जो है ना वो आपने ढूँढने हैं और वो भी लिखने हैं अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर आपके वो मार्क्स जो हैं वो पूरे नहीं बनेंगे ठीक है इसके नीचे इसके क्रैक्टरसेस लिखेंगे आप और उसके बाद हम सेकंड चीज़ को उठा लेते हैं इसकी भी डेफिनेशन आ गई है इसको हम उठा के यहाँ पे लिख लेते हैं ये जस्ट डेफिनेशन आई है इसका जो दोनों का डिफरेंस है वो आपने लिखना है ठीक है आप देख रहे हैं कि यहाँ असाइनमेंट बनाने में कोई टाइम नहीं लगता तो आपको सही तरीके से समझ आ देने चाहिए स्पेलिंग की मिस्टेक कभी भी ना करें इसमें क्योंकि ये लेवल अब ऐसा नहीं है कि आपके स्पेलिंग गलत हों ठीक है ये एक असाइनमेंट अब इनको मजीद आपने एक्सप्लेन करना ये मैंने जस्ट एग्जांपल के लिए आपको उसके फाइव हेडिंग बना दी हैं फाइव जो लिखने थे आपने फाइव पॉइंट्स ये पॉइंट्स इस तरह आप उसको एक्सप्लेन करेंगे और उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है वो मैंने आपको फाइव करैक्टिस भी इसके लिख दिए हैं गूगल से लेकिन देखें यहाँ पर ना इसके जो सेंटेंस हैं वो एक मनासब नहीं है सीधे सेंटेंस नहीं है आपने इसको सेट करना है और एक मनासब सेंटेंस की शेप में लिखना है यहाँ पर जो पाँचवी पाँचवी नंबर पे है इसका वो लिखा हुआ है लाइक ह्यूमन नेचर और कामा द बेसिक लेकिन ये सेंटेंस गलत हो जाएगा अब आपने इसको थोड़ा सा मज़ीद एक्सप्लेन करना है एक लाइन में और इसको सीधा करना है ये सीधा किस तरह करना है या बेहतर जानते हैं इतनी तो मेहनत थोड़ी सी आपको करनी पड़ेगी और उसके बाद सेकंड क्वेश्चन असल में ये चीज़ है इसमें डिफरेंसेस लिखना है दोनों की डेफिनेशन आ गई और उसके बाद जो तीसरा स्टेप है वो आप दोनों का फ़र्क लिखेंगे फ़र्क आपको गूगल उसकी आपकी जो बुक है उसमें मिल जाएगा अच्छे तरीके से यहाँ पर कुछ दिया हुआ है यहाँ पर भी आप देख लें सर्च कर लें ठीक है मुख्तलिफ किस्म के आपको डिफरेंसेस मिल जाएंगे आपने सर्च करते जाना है और उसको वहाँ पर लिखते जाना है कम अज़ कम पाँच आपने डिफरेंसेस लिखने हैं और ठीक है उससे पहले इसकी एक हेडिंग आप लगा देंगे यहाँ पर ये हेडिंग होगी दोनों के डिफरेंसेस और यहाँ से इसको फिर आप करेंगे इसका साइज और फोन स्टाइल जो जैसा कहा गया है वैसे ही करना आपने और दूसरी चीज़ इनको जो है ना वो आप बनाएंगे पॉइंट्स की शेप में ये जो दोनों का फ़र्क है डिफरेंस है इसकी आपने शेप बनानी है खैर अब असल चीज़ आप समझ गए होंगे करना क्या है तो अब हम इसको फाइल को कर लेते हैं सेव इस बटन को क्लिक करें तभी आ जाता है ये बटन जो है इसको भी क्लिक करें तो फाइल आपकी सेव है और फाइल का नाम है बी सी दस बीस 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 ये एक फर्जी आई है और फिर उसको बंद किया अब हमारी असाइनमेंट कंप्लीट हो गई है अब हम देखते हैं कि है कहाँ पे तो डेस्कटॉप के ऊपर हमने सेव की थी तो ये देखें ये फ़ाइल है हमारी बी सी दो सौ दस बीस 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 ठीक है अब इसको चेक कर लेते हैं एक दफ़ा बाजूकात डबल भी फाइल हो सकती है और आप इसको कन्फर्म कर लेंगे कि जो बनाई है वही है ठीक है कन्फर्म हो गया अब हमने सबमिट करनी है सबमिट कैसे करेंगे एल में जाएंगे और यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं सीरियल नंबर है असाइनमेंट नंबर वन है असाइनमेंट फाइल है याद रखें असाइनमेंट का जो क्वेश्चन आता है वो इसी के अंदर आता है यही फ़ाइल है इसके ऊपर ही आपने आंसर लिखना है इसके ऊपर भी लिख सकते हैं और अलग से भी आप एक वर्ड की फाइल क्रिएट करके उसके ऊपर भी आप असाइनमेंट लिख सकते हैं लेकिन उसका नेम आपकी आईडी होना चाहिए चाह। अब हमने बना ली आप कोशिश करें कि कभी भी लास्ट डेट तक वेट ना करें और जैसे ही चीज़ आपके पास आती है वो फौरी तौर पर आप उसको बना के सबमिट कर दें अब सबमिट करने के लिए क्या करेंगे कि ये बटन जो है यहाँ पे सबमिट के नीचे एरो का बटन है इसको क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद ये इंटरफेस ओपन होता है यहाँ पे सेलेक्ट योर फाइल चूज़ फाइल और यहाँ ब्राउज ब्राउज़ का बटन जब आप क्लिक करेंगे फिर वो आपसे पूछेगा कि आपकी फ़ाइल कहाँ है आपको याद है कि हमने इसको डेस्कटॉप पे रखा था और उस फाइल का नाम बी सी था तो ये हमारी फाइल पड़ी हुई है अब अगर हम इसको ओपन करेंगे ओपन करने के बाद अगर मैं यहाँ पर अपलोड कर दूँ ये हमारी फ़ाइल अपलोड हो जाएगी लेकिन अभी हमने इसको प्रॉपरली असाइनमेंट को बनाना है तो फिलहाल मैं इसको अपलोड नहीं कर रहा और इसको बैक कर देते हैं ठीक है जी हमने इसको सबमिट नहीं किया जस्ट एक डेमो था आपके लिए ताकि आप असाइनमेंट को बनाना सीख जाएं और उसको सबमिट करना सीख जाएं। तो सिंपल करना क्या है आपने जो भी असाइनमेंट बनानी है टू टू कैलेंडर में भी चेक कर सकते हैं इसको क्लासिक व्यू में जाके यहां यहाँ आपको नज़र आ रही हैं सारी चीज़ें एक क्विज़ आया हुआ है और एक असाइनमेंट है और असाइनमेंट कौन सी है ई फोर जीरो टू अगर आप सबमिट नौ पे जाएं तो फिर भी आप वहीं पे चले जाते हैं असाइनमेंट के ऑप्शन में डायरेक्ट असाइनमेंट फाइल डाउनलोड करनी है असाइनमेंट फाइल डाउनलोड करने के बाद मैं आपको ये दोबारा से बता रहा हूँ सारी चीज़ें उस फाइल में इंस्ट्रक्शन पढ़नी है आपने क्या कहा जा रहा है और उसके बाद जो आंसर हैं उसको अच्छी तरह आपने समझना है गौर से पढ़ना है फिर उनके आंसर अपने हैंड से लिखने हैं स्पेलिंग की मिस्टेक नहीं करनी और उस फ़ाइल के अंदर आपने अपना नाम और आईडी, डी आईडी, वो लाजमी मेंशन करनी है और उस फाइल का नाम यहाँ पे देखें इस फाइल का भी नाम जो है वो स्प्रिंग 2022 है इसका नाम आपकी अपनी एल आईडी से होना चाहिए हर स्टूडेंट की यूनिक आईडी होती है तो उसी के नाम से वो सेव करेगा सेव करने के बाद फिर आप ब्राउज़ करेंगे फ़ाइल जहाँ रखी हुई है तो ब्राउज करने के बाद आप उसको फाइल को ढूंढेंगे जहाँ रखी है आपको पता है कहाँ रखी हुई थी डेस्कटॉप के ऊपर थी तो वो फ़ाइल आ जाएगी और फाइल उसको के बाद आपने अपलोड करना है तो आपकी असाइनमेंट अपलोड हो जाएगी कोई भी क्वेश्चन हो आप मज़ीद पूछ सकते हैं नीचे कमेंट्स कर सकते हैं तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में